हे व्हाट्सअप गाइस, मैं हूं नवनीत कुमार और आज हम करने वाले हैं दोस्तों 70,000 रुपए के बजट के अंदर में पीसी बिल्डिंग। और बेसिकली हमने शूट किया है एंड पीसी में, और एंड पीसी बेसिकली प्रोवाइड कराती है आपको एक बजट सेगमेंट के अंदर में कंप्लीट पीसी किट, जिसमें आपको गेमिंग आपको मॉनिटर देखने को मिल जाता है, गेमिंग कीबोर्ड, गेमिंग माउस और कंप्लीट पीसी सेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इवन आपके पास अगर कैश की प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ EMI का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो चलिए फटाफट देखते हैं कि आखिर 70,000 रुपए के बजट में क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती है और हमने यहाँ पर क्या चीज़ें यूज़ की, और साथ ही साथ देखेंगे दोस्तों यहाँ पर इसके गेमिंग बेंचमार्क। सो लेट्स स्टार्ट। तो गाइस हमने यहाँ पर यूज़ किया है दोस्तों AMD Ryzen 5 3600, जो यहाँ पर हमने यूज़ किया है CPU। वहीं पर जो है हमने यूज़ किया है मदरबोर्ड MSI B450 M2 V2 Max, जो काफ़ी एक अच्छा और एक बजट फ्रेंडली मदरबोर्ड है, जो 360 यानी कि Ryzen 5 3600 के साथ में काफ़ी कंपैटिबल है। वहीं पर हमने CPU कूलर यूज़ किया है Intech का A400 RGB, जो काफ़ी इंसेन लुक प्रोवाइड कराता है। वहीं पर जो GPU है वो हमने काफ़ी बेस्ट लिया है, जो Eno 3D GTX 1660 है, जो 6 GB का है, जो ओवरक्लॉकेबल है, जो एक बजट सेगमेंट के अंदर में काफ़ी फिट बैठने वाला दोस्तों यहाँ पर आपको GPU देखने को मिलता है। बात करते हैं रैम की, तो आपको यहाँ पर 8 GB का हम यहाँ रैम लेकर चल रहे हैं, लेकिन आपको अगर ज़्यादा ही मल्टीपर्पज़ काम कर रहे हैं तो आपको दोस्तों 8 GB से अपग्रेड करके 16 GB यहाँ पर करना होगा। वहीं पर स्टोरेज की पर्पज़ के लिए A-Data का हमने यूज़ किया है 240 GB SATA SSD। वहीं पर बात करें हम हार्ड ड्राइव के बारे में, तो 1 TB का हमने यहाँ पर SSD यूज़ किया हुआ है। पावर सप्लाई के बारे में बात करें तो Antec का NE550 हमने यहाँ पर पावर सप्लाई यूज़ किया, जो 80+ पावर सप्लाई है। वहीं पे बात करते हैं हम यहाँ पर उसके कैबिनेट के, जो एक सबसे आखिरी पार्ट आता है और एक बजट फ्रेंडली आपको यहाँ पर देखने को मिलता है ये कैबिनेट, जो देखने को मिल जाता है आपको एंटी स्पोर्ट का TG300, जो आपको मैं अगर बताऊं तो एक बजट सेगमेंट के अंदर सबसे फिट बैठने वाली ये चीज़ है। बाकी अगर मैं आपको यहाँ पर लेके चलूँ इसके नीचे मॉनिटर में, तो आपको मॉनिटर का LG 24 इंच का आपको देखने को मिलता है, 75 हर्ट्ज और 1 मिलीसेकंड का आपको यहाँ मिल जाता है रिस्पॉन्स टाइम। IPS LCD स्क्रीन देखने को मिल जाती है, कीबोर्ड मिलता है एंटी स्पोर्ट का MK700, माउस मिल जाता है एंटी स्पोर्ट का GM300, जो सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर आपको बेहतरीन देखने को बेसिकली मिल जाती है। और एक हम बात करें 70,000 रुपये के बजट के अंदर में, तो ये काफ़ी बजट फ्रेंडली आपको कंप्लीट पीसी सेट देखने को मिलता है। बाकी जो है आपको मैं बता दूं, चलिए बनने के बाद जो है ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर दिखने वाला है। और बाकी सारी चीज़ें मैंने इसको पर्सनली यूज़ भी किया है काफ़ी देर तक, तो ये एक बहुत ही एक अच्छा, आप ये कह सकते हो कि एक यार एक अगर ज़्यादा हाई फाई अगर आप नहीं जाना चाहते हो, आपको ज़्यादा ब्रांड से कोई लेना देना नहीं है कि आपको कूलर मास्टर या आपको कोर्सेली चाहिए, तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट और एक बेस्ट परफॉर्मेंस भी बेसिकली आपको ये प्रोवाइड करा कर देता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसकी अब गेमिंग बेंचमार्क। Supposed to be stumble back home so drunkenly, saying that you wanna make love to me. I know why. 'Cause you're commodity. What about